दोस्तों आपने ट्रैक्टर तो देखा ही होगा, तो दोस्तों क्या आपने दुनिया का सबसे छोटा ट्रैक्टर देखा है? अगर नहीं तो चलिए देखते हैं। दरअसल ये एक्सपेरिमेंट मिस्टर इंडियन हैकर यूट्यूब चैनल वालों ने किया है। तो उन्होंने पूरी 6 महीने की मेहनत से 3 ट्रैक्टर तैयार किए, जैसे कि वीडियो में देख ही सकते हैं। तो गाइस चलिए अब इनको चला के देखते हैं। जब तक ये चला रहे हैं आप इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो गाइस उनमें से जो सबसे छोटा ट्रैक्टर है उसे उन्होंने रिमोट कंट्रोल बनाया, जैसा कि वीडियो में देख ही सकते हैं। तो गाइस आप मुझे कमेंट में बताइए, क्या आप भी ऐसा ट्रैक्टर चलाना पसंद करेंगे?